As we all know, health is wealth. हमारी मेडिकल फील्ड जितनी भी एडवांस हो जाए, but they cannot beat our home remedies. Do you believe that? Do comment us. Hi everyone, welcome to Happiness on Plate. आज हम लाए हैं एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक, होममेड काढ़े की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। एक पैन में 6 कप पानी डालेंगे, इसमें अच्छे से बॉईल आने दें। अब डालें 1 टीस्पून अश्वगंधा और मुलेठी का पाउडर, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 छोटी इलायची कुटी हुई, 1 इंच गिलोय की स्टेम, 3 से 4 काली मिर्च कुटी हुई, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 6 से 7 तुलसी के पत्ते, 3 से 4 लौंग कुटी हुई, 1 टेबलस्पून मोटी सौंफ, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून सेंधा नमक या रॉक सॉल्ट, 1 टेबलस्पून गुड़। इसकी जगह आप शहद भी यूज कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें एक बॉईल आने दें और फिर फ्लेम मीडियम लो करके इसको काढ़ते रहें जब तक ये 50% रिड्यूस ना हो जाए। इसमें लगभग 10 से 15 मिनट लगेंगे। 15 मिनट हो गए हैं और ये 50% रिड्यूस हो चुका है। अब इसमें डालेंगे 1 टीस्पून नींबू का रस। अच्छे से मिक्स कर लें। ये रेडी है। अब इस काढ़े को जरूर बनाएं और अपनी फैमिली की इम्यूनिटी बढ़ाएं। जल्दी मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye, take care, stay home and stay safe.